जिस प्रकार प्रेग्नेंट महिला अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखती हैं, उसी प्रकार प्रेग्नेंट महिला को प्रेगनेंसी के दौरान कैसे सोना चाहिए उसका विशेष ध्यान रखना चाहिए। प्रेग्नेंट महिला की गलत सोने की वजह से बच्चे पर बहुत गहरा असर पड़ता है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज हम जानेंगे प्रेगनेंसी में कैसे सोना चाहिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर फर्स्ट है पीठ के बल सोना। प्रेग्नेंट महिलाओं को पीठ के बल नहीं सोना चाहिए और ख़ास तौर पर 3 से 9 महीने के बीच में प्रेग्नेंट महिला को बिल्कुल पीठ के बल नहीं सोना चाहिए। अगर 3 से 9 महीने के बीच में प्रेग्नेंट महिला सोते हैं पीठ के बल, तो उसके बच्चे पर असर पड़ता ही है। साथ प्रेग्नेंट महिला के पेट में गैस, कब्ज व पेट की अन्य समस्याएं पैदा हो जाती है। इसलिए पीठ के बल प्रेग्नेंट महिला को 3 महीने के पहले प्रेग्नेंट महिला आप पीठ के बल सो सकते हैं। दूसरा है बाएं करवट सोना। प्रेगनेंसी के दौरान बाएं करवट सोना सबसे अच्छा माना जाता है। बाएं करवट सोने से बच्चे बहुत सेफ होता है व महिला को किसी भी प्रकार के पेट से रिलेटेड समस्या नहीं आता। प्रेग्नेंट महिला को हमेशा बाएं करवट सोना चाहिए। अगर आप हमेशा बाएं करवट सोते हैं, तो अगर आप दाएं करवट सोना चाहते हैं तो लेकिन बाएं करवट सोते हैं तो आप दाएं करवट सो सकते हैं, लेकिन दाएं करवट के अपेक्षा बाएं करवट सोना सबसे अच्छा माना जाता है प्रेगनेंसी के दौरान। वह तीसरा है दाएं करवट सोना। प्रेग्नेंट महिला को दाएं करवट नहीं सोना चाहिए। दाएं करवट सोने से प्रेग्नेंट महिला के पेट में दबाव पड़ता है, जिससे बच्चे पर बहुत गहरा असर पड़ता है। अगर आप बाएं करवट हमेशा सोते हैं तो आप दाएं करवट में दो तीन तकिया लेकर सो सकते हैं। चलिए बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान अच्छी नींद के लिए क्या करना चाहिए। नंबर फर्स्ट है खाने के बाद आपको आधा घंटे रोजाना चलना चाहिए। वह दूसरा है अच्छी नींद के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह पर दूध ले सकते हैं। वह तीसरा है बाएं व दाएं करवट में आप 2 से 3 तकिया ले सकते हैं। पहला तकिया आप अपने सिरहाने पर रखें, वह दूसरा है अपने पेट के पास, वह तीसरा अपने पैरों के बीच में रखें। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें व अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मेरे वीडियो को लाइक करें व ऐसी हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय भीम।